अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एंड वेलकम टू अल-खुर्म बर्ड्स। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज संडे की मार्केट के जाल रेट हम आपको बताने जा रहे हैं। ये रेट्स जो हैं सिर्फ संडे की हद तक महदूद नहीं है, ये पूरे हफ्ते में आप अपने बर्ड्स सेल करना चाहें, करंट वीक में आप अपने बर्ड्स सेल आउट कर सकते हैं। अता-उर-रहमान साहब हैं जिनका मैं कॉन्टैक्ट नंबर आपको एंड में दे भी दूँगा, तो आप चाहें तो इनको ले जाकर उनकी लोकेशन पे बर्ड्स दे सकते हैं। वरना अगर आपके पास क्वांटिटी में मौजूद हैं और आपकी आपस में कांटेक्ट हो जाता है, बात बन जाती है, तो वो आकर आपकी लोकेशन से भी ले लेंगे। तो दोस्तों, ये मार्केट रेट की लिस्ट जो है ये हर संडे टू संडे ओपन होती है और मेरे एंड से ही कोशिश यही होगी कि मैं आपको पहली फ़ुर्सत में जैसे ही मुझे इन्फॉर्मेशन मिले मैं आपको कन्वे कर दूं, ये वीडियो डालते हुए अपडेट कर दूं। तो आपके ऊपर है बाकी कि आप अपने बर्ड्स जो है अतास भाई को देना चाहें तो दे सकते हैं, वरना एक तरह की आपके लिए अवेयरनेस है ये कि आप जो है एटलीस्ट इस रेट से कम में सेल आउट ना करें। कोशिश यही रखें कि इस रेट से ऊपर सेल आउट करें और जो बायर्स हजरात हैं वो भी किसी की लाइल्मी का फ़ायदा ना उठाएं और कोशिश करें कि ये रेट लिस्ट जो मैं मेंशन कर रहा हूँ इससे ऊपर रेट देते हुए ही उनसे अच्छी चीज़ लें। तो चलते हैं हम लोग रेट लिस्ट की तरफ।